কারের যশস্বী প্রধানমন্ত্রী বিশ্বের সবথেকে লোকপ্রিয় নেতা মঞ্চে এসে উপস্থিত হয়েছেন তাকে করতালি দিয়ে একবার স্বাগত জানাবো এবং তার সঙ্গে আমাদের মাননীয় রাজ্য সভাপতি ডক্টর সুকান্ত মজুমদার মহাশয় বিধানসভার বিরোধী দল নেতা সম্মানীয় শুভেন্দু অধিকারী মহাশয় সমেত রাজ্য নেতৃত্বকে জানাবো বিশ্বের সর্ববৃহৎ লোকপ্রিয় নেতা নরেন্দ্র ভাই মোদীকে উত্তরীয় এবং তার সঙ্গে যে মায়ের মূর্তি এবং মোমেন্টো আছে ছবি আছে দিয়ে মাননীয় প্রধানমন্ত্রী মহাশয়কে স্বাগত করার জন্য মোদী জি জিন্দাবাদ মোদী জি জিন্দাবাদ বন্দে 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 মাতরম ভাই মাতরম মাতরম ভাই মাতরম মোদী জি জিন্দাবাদ বিজেপি জিন্দাবাদ বিজেপি জিন্দাবাদ মোদীজি কো স্বাগতম মোদীজি কো স্বাগতম মোদীজি কো স্বাগতম স্বাগতম ভাই স্বাগতম মোদীজি কো স্বাগতম মোদীজি কো জয় শ্রীরাম মোদীজি কো জয় শ্রীরাম জয় শ্রীরাম ভাই জয় শ্রীরাম এখন শুধু কমল ফুলের মালা দিয়ে প্রদেশের নেতৃত্ব বিশ্বের লোকপ্রিয় নেতাকে স্বাগত জানাচ্ছেন সকলকে আমি অনুরোধ করব করতালি দিয়ে স্লোগান দেন ভারত মাতাকে ভারত মাতাকে মোদীজি স্বাগতম জয় জয় শ্রীরাম জয় জয় শ্রীরাম এরপরে বিধানসভার বিরোধী দল নেতা নন্দীগ্রামের জনপ্রিয় বিধায়ক আমাদের সকলের প্রিয় সম্মানীয় শুভেন্দু অধিকারী মহাশয়কে আমি অনুরোধ জানাব মাননীয় প্রধানমন্ত্রী মহাশয়কে স্বাগত করার জন্য তার সংক্ষিপ্ত ভাষণের মাধ্যমে ভারত মাতাকে আরে জোরে বলতে হবে তো নবান্ন কাঁপছে তো ভারত মাতাকে জয় শ্রীরাম ভোলে বাবা ভোলে বাবা বোম বোম ত্রিশূলধারী বিশ্বের সর্ববৃহৎ গণতান্ত্রিক রাষ্ট্র ভারতবর্ষের যশস্বী প্রধানমন্ত্রী 140 কোটি ভারতবাসীর হৃদয়ের মণিকটার প্রাণসম নেতা বিশ্বের সবচেয়ে লোকপ্রিয় নেতা সম্মানীয় প্রণম্য পূজ্যপাদ শ্রী নরেন্দ্র দামোদর দাস মোদীজি আমি পশ্চিমবঙ্গ বিধানসভার বিরোধী দলনেতা হিসেবে ভারতীয় জনতা পার্টি যারা 2,28,00,000 ভোটার 21 সালে পদ্মফুল কমলে ভোট দিয়েছেন তথা সমগ্র পশ্চিমবঙ্গবাসীর পক্ষ থেকে আপনাকে আন্তরিক স্বাগত অভিনন্দন এবং শ্রদ্ধা জ্ঞাপন করি মঞ্চে উপবিষ্ট আছেন আমাদের রাজ্যের ভারতীয় জনতা পার্টির জনপ্রিয় সভাপতি এবং অত্যন্ত লোকপ্রিয় সাংসদ সাথী ডক্টর সুকান্ত মজুমদার মহোদয় কেন্দ্রের রাষ্ট্রমন্ত্রী মতুয়া মহাসংঘের সংঘাধিপতি ভাই শান্তনু ঠাকুর এবং সম্মানিত মঞ্চ আমাদের অবজারভার
मंगल पांडे जी सह प्रत्येक के आमी आंतरिक सम्मान एवं कृतज्ञता जानाई। आम्रा जार कथा शोनार जन्नो एसेछी ताके बसिए रेखे आम्रा दीर्घ बक्तव्य राखबो ना। गत तीन बछर प्राय आमी एवं डॉक्टर सुकान्त मजुमदार सांसद विधायक आपनादेर के सबाई के निये आम्रा तिले तिले चोखे चोख रेखे पश्चिम बांगलाय संग्राम करेछी। आज के आमादेर नेता आमादेर मार्गदर्शक तार उपस्थितिते आमी स्मरण करब 2021 साले निर्वाचनेर परे पोस्टपोल भायलेंसे भारतीय जनता पार्टीर मगराहाट पश्चिमेर प्रार्थी मानस साहा सह 57 जन कार्यकर्ताके जारा शहीद हयेछिलेन भारतीय जनता पार्टी करते गिये। पंचायत निर्वाचनेर भयाबहता आमरा देखेछि, ताई आमरा आमादेर प्रधानमंत्री महोदयेर मुख थेके सविस्तारे शुनब। पश्चिम बांगलाय आमादेर प्रधानमंत्री जी राजधर्म पालन करेछेन। 2004 थेके 14 कांग्रेस यूपीए 1 एबं 2 मनरेगाते मात्र 14,000 कोटी टाका दिएछिलेन आमादेर प्रधानमंत्री। गत 9 बछरे 54,000 कोटी टाका दिएछे आर ए चोर तृणमूल सब टाका लुटपाट करेछे। आमादेर प्रधानमंत्री इज्जत घर 72 लक्ष दिएछेन, ए चोर तृणमूल 72 लक्ष शौचालय लुट करेछे। जेखाने कांग्रेसेर सरकार 4,600 कोटी टाका आवासे दिएछे 10 बछरे, सेखाने 9 बछरे आमादेर प्रधानमंत्री एनडीए बीजेपी सरकार पश्चिमबंगे 30,000 कोटी टाका दिएछे 40 लक्ष बाड़ीर जन्य, कोनो गरीब बाड़ी पायनि चुरी करे निये गेछे। शिक्षा दफ्तर जेले, खाद्य दफ्तर जेले, प्रधानमंत्री अन्न सुरक्षा योजना, साल आर गम, एई बाकिबुर रहमान जतिप्रिय मल्लिकरा शाहजान शेखरा पाचार करेछे विचार चाई विचार चाई विचार चाई। आसुन आमरा शपथ नेई जे अत्याचार रामपुरहाटेर बगडुई थेके सन्देशखाली पर्यन्त हयेछे, आमरा सबाई शपथ नेई लोकसभा निर्वाचने आमादेर नेता अमित शाहजी तिनि बोले गेछेन 35টা আসন দিতে হবে নরেন্দ্র মোদিজিকে তৃতীয়বারের জন্য প্রধানমন্ত্রী করার জন্য, পশ্চিম বাংলার যেন যোগদান ভূমিকা থাকে, এই শপথ নিয়ে আজকে বাড়ি ফিরব। আর পশ্চিম বাংলা থেকে মমতা ব্যানার্জির পারিবারিক পার্টিকে, তুষ্টিকরণের পার্টিকে, করাপশনের পার্টিকে, भ्रष्टाचारी के उखाड़ फेंकने का काम बंगाल की जनता करेगी, एटाई आमादेर शपथ। आमी परिशेषे बोलबो एक बार मोदी भारत माता की जय श्री राम, जय जय बाबा तारकेश्वर। अनेक अनेक धन्यवाद माननीय विरोधी दल नेता विधानसभार शुभेंदु अधिकारी महाशय के, तिनि आपकी बार 400 बारे स्लोगान दिलेन, एर परे जय जगन्नाथ जय जगन्नाथ। जगन्नाथ प्रभुर जे छवि आका, एर परे बालुरघाटेर जनप्रिय सांसद तथा पश्चिम बांगलार भारतीय जनता पार्टीर सभापति आमादेर सकलेर प्रिय डॉक्टर सुकान्त मजुमदार महाशय के बक्तव्य रखार जन्य स्वागत करार जन्य अनुरोध जानाच्छि।
भारत माता की बेपार पिछन दिखे हाथ उठचे ना क्या आवाज जा मोदी जी के स्वागत बोलो भारत माता की महान देशर महान नेता नरेंद्र मोदी महान देशर महान नेता नरेंद्र मोदी नरेंद्र मोदी जेपी नड्डा भारत माता की जय श्री राम जय जय श्री राम। मंचे आज के आम्रा चरम सौभाग्यशाली माननीय प्रधानमंत्री आमादेर नय गोटा विश्वेर सबचेये जनप्रिय नेता तिनी आज के आपनादेर आरामबागेर ए माठे एसेछेन आपनादेर साथे देखा करार जोन्नो आपनादेर साथे जय श्री राम बलार जोन्नो आपनादेर पाशे एसेछेन एबं एसेछेन कबे माननीय प्रधानमंत्री भगवान राम लालार प्राण प्रतिष्ठा करे आज के आमादेर माझे एसेछेन आम्रा कयेक मास आगे सागरे आमादेर गंगा सागर मेला होये गेलो आम्रा शास्त्रे पढ़ेछि भगीरथ तपस्या करे मा गंगा के मरते एनेछिलेन आज के आम्रा नतून भारतेर भगीरथ के देखते पाच्छि जिनि अयोध्याय राम मंदिर पुनर्निर्माण करेछेन आमादेर सामने এই ভগীরথ माननीय प्रधानमंत्री आज के आमादेर माझे आछेन आम्रा धन्य होयेछि उपस्थित आछेन आमादेर एई विधानसभार लड़ाकू बिरोधी दलनेता माननीय शुभेंदु अधिकारी महाशय जिनी मुख्यमंत्री के तार केंद्रे नंदीग्रामे पराजित करे उचित शिक्षा दिएछेन शुभेंदु दाके जोरे हाथ ताली दिए आपनारा सबाई स्वागत जानाबेन। उपस्थित आछेन आमादेर राज्येर इनचार्ज मंगल पांडे जी आमादेर इनचार्ज अमित मालवो जी आशा लाकड़ा जी समस्त सांसद एमएलएरा परिशेषे शुधु एई सभार नाम नेयार समय नेई समय खूब सीमित उपस्थित एई जेलार जिला सभापति तथा विधायक विमान घोष सह अन्यान्य जेलार जिला सभापति सबाई के एक बार जोरे हाथ ताली दिए स्वागत जानाबेन। बंधुगण आज के माननीय प्रधानमंत्री आमादेर माझे उपस्थित होयेछेन आमरा एकटा विशेष समयेर मध्य दिए जाच्छि। गतकाल आमादेर माननीय मुख्यमंत्री खूब आदरेर भाई शेख शाहजान के पुलिस ग्रेफ्तार करते बाध्य होयेछे आमरा देखलाम केन बाध्य होयेछे। बंधुगण बीजेपीर आंदोलन सन्देशकालीन महिलादेर आंदोलन मा बोनेदेर आंदोलन एई समय माननीय प्रधानमंत्री जेटा बोलेन आमी सेई कथा रिपीट करछी एही समय है सही समय है महिलारा मुख खुलुन तृणमूलेर अत्याचारीर बिरुद्धे झाटा धरुन अस्त्र धरुन लड़ाई करुन तृणमूलके उत्खात करे फेले दिन। बंधुगण आज के आमरा जखन देखते पाच्छी शेख शाहजान ग्रेफ्तार होच्छे लज्जा लागे बुक फुलिए शेख शाहजान हाँटते हाँटते जाच्छे देखे मने होच्छे पुलिस शेख शाहजान के ग्रेफ्तार करेनी शेख शाहजान पुलिस के बेधे निये जाच्छे दड़ी दिए अदृश्य दड़ी दिए लज्जा लागे प्रशासन के देखले आर लज्जा लागे एरकम मुख्यमंत्री के देखले जिनि महिलादेर उपर अत्याचार होवार पर बोलेन जे एई महिलादेर उपर अत्याचार शेख शाहजान करेनी ते शेख शाहजान के टार्गेट करा होच्छे। माननीय मुख्यमंत्री अपनी भारतवर्षर इतिहास जानें ना एक जन महिलार हरण होयेछिलो बोले आमरा रामायण करेछिलाम एक जन महिला के चूल धरे टेने एने वस्त्र हरण करा होयेछिलो बोले ए भारतवर्षर बुके महाभारत होयेछिलो अपनी तो कयेक जन महिला के अपनार भाईरा अत्याचारित करेछे अपनार पतन अनिवार्य केउ आटकाते पारबे ना अपनार पतन अपनार सरकार। ताई बंधुगण गतबार एक हजारे सामान्य केसी बेसि भोटे आमरा एई सीट हारिए छिलाम मने आछे तो मने आछे एवं चुरी करे तृणमूल कांग्रेस जीते छिलो सत्यिकारे मानुषेर भोटे जेते नी कि ठीक तो ठीक बोलछि तो एबार एई सीट कि नरेंद्र मोदीर हाते आमरा उपहार देव ना देव सबाई प्रतिज्ञा निच्छेन तो তাহলে দু হাত মুট করুন আমার সাথে আজকে মাননীয় প্রধানমন্ত্রী নরেন্দ্র মোদির সামনে প্রতিজ্ঞা নিন
बोलुन भारत माता की, भारत माता की, भारत माता की, जय श्री राम, जय जय श्री राम। আমি আর আমার বক্তব্যকে দীর্ঘায়িত করব না। মাননীয় প্রধানমন্ত্রী বিশ্বের সবথেকে বড় নেতা এবার আপনাদের সামনে আসবেন তার বক্তব্য দিতে। সবাইকে নমস্কার, সবাই খুব ভালো থাকুন। तारकेश्वर महादेव की, तारकेश्वर महादेव की। आराम बागवासी के अमार आंतरिक शुभेच्छा। बोरोरा प्रणाम एवं छोटोरा আমার ভালোবাসা নেবেন। সবসে পহলে তো মেয়ে মাতৃশক্তি কো সামর্থ্য দেনে বালি ইস ভূমি কো প্রণাম করতা হুঁ, जहां बगल में ही खाना कुल में महान समाज सुधारक राजा राम मोहन राय जी ने जन्म लिया और नारी शक्ति के जीवन को नया सामर्थ्य दिया था। मैं खाना कुल की इस धरती को प्रणाम करता हूं। राजा राम मोहन राय की प्रेरणा से भारत की नारी शक्ति के कल्याण के लिए जी जान से जुटा हुआ। भाइयों बहनों, आप सभी इतनी बड़ी संख्या में हमें आशीर्वाद देने आए हैं, हम आपके बहुत बहुत आभारी हैं। यहां कुछ नौजवान बहुत सुंदर सुंदर चित्र बना करके लाए थे। वहां वो एक बेटी कितनी देर से भगवान जगन्नाथ जी का चित्र लेकर आई थी। आप सबका, क्योंकि ये धरती तो रग रग में कला आर्ट ये यहाँ की विशेषता है, मैं आप सबका बहुत आभारी हूँ। लेकिन मैं अनुभव कर रहा हूँ कि भावी पीढ़ी और वर्तमान युवा पीढ़ी आपका ये प्यार इन सब के प्यार का एक प्रतीक है और इसलिए मैं हृदय से आप सबका धन्यवाद करता हूं। साथियों, अब से कुछ देर पहले मुझे यहां 7,000 करोड़ रुपए से ज्यादा के प्रोजेक्ट का उद्घाटन और शिलान्यास करने का सौभाग्य मिला। इनमें रेल, पोर्ट, पेट्रोलियम और जल शक्ति से जुड़ी परियोजनाएं शामिल हैं। मैं बंगाल के आप सभी लोगों को इन परियोजनाओं के लिए बहुत बहुत बधाई देता हूं। साथियों,
पश्चिम बंगाल आजादी के आंदोलन की प्रेरणा स्थली रही है। गुलामी के विरुद्ध प्रखर नेतृत्व देने वाली यहाँ के हर संतान का सपना था कि भारत विकास की नई ऊंचाई प्राप्त करे। आज मैं जब बंगाल आया हूँ तो कह सकता हूँ कि आज का भारत उनका ये सपना पूरा कर रहा है। बीते 10 साल में भारत 11वें नंबर की इकोनॉमी से ऊपर उठकर 5वें नंबर की आर्थिक ताकत बना है। G20 में कैसे भारत की जय जयकार हुई ये हम सबने देखा है। आज भारत स्पेस सेक्टर में अग्रणी बन रहा है, जो काम दुनिया का कोई देश नहीं कर पाया वो हमारे चंद्रयान ने किया है। आज स्पोर्ट्स के क्षेत्र में भी भारत नए रिकॉर्ड बना रहा है। अब आज स्वतंत्र भारत में देश की समृद्धि और हमारा समृद्ध सांस्कृतिक धरोहर फिर से पूरे गौरव से नई ऊंचाई प्राप्त कर रहा है। और यह हम सभी का सौभाग्य है कि 5 सदियों के इंतजार के बाद, 500 साल के बाद प्रभु श्री राम अपने भव्य मंदिर में विराजे हैं। पश्चिम बंगाल में जिस तरह राम लला का स्वागत हुआ, श्री राम के प्रति बंगाल के लोगों की जो आस्था है उससे पूरा देश प्रभावित है, प्रेरित है। साथियों, देश की इन उपलब्धियों के बीच बंगाल की स्थिति भी आज पूरा देश देख रहा है। मां माटी मानुष, ये इसके ढोल पिटने वाली। टीएमसी ने संदेश खाली की बहनों के साथ जो किया है वो देखकर पूरा देश दुखी है, आक्रोशित है। और मैं कह सकता हूं कि राजा राम मोहन राय की आत्मा आज जहां भी होगी इन लोगों के इन कारनामों के लेकर के अत्यंत दुखी हुई होगी, क्योंकि इन्होंने संदेश खाली में जो किया, राजा राम मोहन राय उनकी आत्मा आज रोती होगी। टीएमसी के नेता ने संदेश खाली में बहनों बेटियों के साथ दुस्साहस की सारी हदें पार कर दी। जब संदेश खाली की बहनों ने अपनी आवाज बुलंद की, ममता दीदी से मदद मांगी, उन्हें बदले में क्या मिला? मुख्यमंत्री दीदी ने, बंगाल सरकार ने टीएमसी के नेता को बचाने के लिए जो भी कर सकते थे पूरी शक्ति लगा दी। बीजेपी के दबाव में इन सारे नेताओं ने रात दिन लड़ाई लड़ी, माताओं बहनों के सम्मान के लिए लड़ाई ली, लाठियां खाई,
मुसीबतें झेली, बीजेपी के दबाव में आखिरकार कल बंगाल पुलिस ने आपकी ताकत के सामने झुक करके उस आरोपी को गिरफ्तार करना पड़ा। टीएमसी के राज में टीएमसी का ये अपराधी नेता करीब करीब दो महीने तक फरार रहा। कोई तो होगा ना जो उनको बचाता होगा। क्या ऐसी टीएमसी को माफ करेंगे? ऐसी टीएमसी को माफ करेंगे? क्या माताओं बहनों के साथ जो हुआ है उसका बदला लेंगे कि नहीं लेंगे? लेंगे कि नहीं लेंगे? हर चोट का जवाब वोट से देना है। आज बंगाल की जनता यहां के मुख्यमंत्री दीदी से पूछ रही है, क्या कुछ लोगों का वोट आपके लिए संदेश खाली की पीड़ित महिलाओं से भी ज्यादा अहम हो गया है? अरे शर्म आनी चाहिए। बंगाल के मेरे भाइयों बहनों, मुझे सबसे ज्यादा हैरानी इंडी गठबंधन के बाकी नेताओं को देखकर होती है। इंडी गठबंधन के बड़े बड़े नेता संदेश खाली पर आंख कान मुंह, गांधी जी को जो तीन बंदर देने हैं उन तीन बंदरों की तरह आंख कान नाक मुंह सब ये बंद करके बैठे हैं। पटना, बेंगलुरु, मुंबई, न जाने कहां कहां ये साथ मिलकर बैठकें करते हैं, लेकिन क्या लेफ्ट और कांग्रेस ने यहां की सरकार से, यहां के मुख्यमंत्री से जवाब मांगने की हिम्मत की क्या? इन लोगों से संदेश खाली की इन बहनों की तरफ एक नजर देखा भी नहीं गया। और आपने देखा है कांग्रेस के राष्ट्रीय अध्यक्ष ने क्या कहा? आप सुनकर के चौंक जाएंगे मेरी माताओं बहनों, जो बंगाली में मेरा ट्रांसलेशन कर सकते हैं वो इन माताओं बहनों को जरूर बताएं। कांग्रेस के राष्ट्रीय अध्यक्ष ने कहा का? कांग्रेस के राष्ट्रीय अध्यक्ष कहते हैं, अरे छोड़ो, बंगाल में तो ये सब कुछ चलता रहता है। क्या ये बंगाल का अपमान है कि नहीं है? बंगाल की महान परंपरा का अपमान है कि नहीं है? बंगाल की महान संस्कृति का अपमान है कि नहीं है? बंगाल के वीर पुरुषों का अपमान है कि नहीं है? बंगाल के संस्कार प्रिय नागरिकों का अपमान है कि नहीं है? यही सच्चाई कांग्रेस की और इंडी गठबंधन की है। साथियों, इंडी गठबंधन के लिए भ्रष्टाचारियों, परिवारवादियों और तुष्टीकरण वालों का साथ देना ही एक ही काम बचा है, यही सबसे बड़ा काम है। टीएमसी ने बंगाल में अपराध और भ्रष्टाचार का एक नया मॉडल पैदा कर दिया है। राज्य सरकार भ्रष्टाचार को बढ़ावा देती है, अपराध को बढ़ावा देती है। इतना ही नहीं,
अपराधियों को संरक्षण के बदले टीएमसी नेताओं को भर भर के पैसे मिलते हैं। टीएमसी ने यहां प्राइमरी टीचर्स की भर्ती में घोटाला किया, किया कि नहीं किया? घोटाला किया कि नहीं किया? टीएमसी ने यहां म्युनिसिपालिटी भर्तियों में घोटाला किया कि नहीं किया? घोटाला किया कि नहीं किया? टीएमसी ने यहां सरकारी सामान की खरीद में घोटाला किया कि नहीं किया? घोटाला किया कि नहीं किया? टीएमसी ने यहां गरीब को राशन देने में घोटाला किया कि नहीं किया? किया कि नहीं किया? गरीब और मध्यम वर्ग की जमीन पर कब्जा करना हो, चीट फंड योजनाओं में घोटाला करना हो, बॉर्डर पर जानवरों की स्मगलिंग करनी हो, टीएमसी ने घोटाले और भ्रष्टाचार के लिए कोई क्षेत्र छोड़ा नहीं है। और इसलिए देखो, टीएमसी के मंत्रियों के घर से नोटों के ढेर निकल रहे हैं, नोटों के ढेर। आपने इतने नोटों के ढेर देखे नहीं देखे? देखे नहीं देखे? क्या कभी पहले नोटों का इतने बड़े ढेर देखे थे? कभी सिनेमा में भी देखे थे क्या? क्या कर दिया इन लोगों ने? और ऊपर से यहां की सरकार केंद्रीय जांच एजेंसियों को भी जांच करने से रोकने के लिए हर हथकंडा अपना रही है। यहां के मुख्यमंत्री भ्रष्टाचारियों को बचाने के लिए धरने पर बैठ जाती है। टीएमसी चाहती है कि केंद्र की योजनाओं भी उनको खुली लूट करने का मौका मिले। अब मोदी इनकी मनमानी चलने नहीं दे रहा, इसलिए मोदी को टीएमसी अपना दुश्मन नंबर वन मानती है। अब आप मुझे बता दीजिए, मैं जरा आपको पूछता हूं, क्या ये टीएमसी की लूट मैं चलने दूं क्या? ये टीएमसी जो करती हूं मैं करने दूं क्या? ये पैसा आपका है कि नहीं है? ये बंगाल के लोगों का पैसा है कि नहीं है? आपकी मेहनत का पैसा है कि नहीं है? क्या औरों को लूटने दूं क्या? अगर मैं लड़ाई लड़ता हूं तो सही करता हूं नहीं करता हूं? ये लुटेरों के पीछे मैं कदम उठाता हूं, अच्छा कर रहा हूं नहीं कर रहा हूं? मैं आज बंगाल को वादा कर रहा हूं, मेरी गारंटी है, ये लूटने वालों को, ये लूटने वालों को लौटाना पड़ेगा, ये मोदी छोड़ने वाला नहीं है। और मोदी न इनके गालियों से डरता है, इनके हमले से डरने वाला, रुकने वाला मोदी नहीं है। मैंने पश्चिम बंगाल की बहनों, पश्चिम बंगाल के गरीब, पश्चिम बंगाल के युवाओं को गारंटी दी है, और मोदी की गारंटी की है, जिसने गरीब को लूटा है उसको लौटाना ही पड़ेगा। साथियों, टीएमसी की सरकार के रवैये के कारण पश्चिम बंगाल का विकास प्रभावित हो रहा है। टीएमसी सरकार की सजा यहां का गरीब और मिडिल क्लास भुगत रहा है। मैं आपको इसके कुछ प्रमाण देता हूं। जारिया और रानीगंज कोल फील्ड का प्रोजेक्ट
हमने लगभग 6 साल पहले शुरू किया था, लेकिन यहां की सरकार इसको आगे बढ़ने नहीं दे रही है। 18,000 करोड़ रुपए का यह आंकड़ा याद रखिए, 18,000 करोड़ रुपए जगदीशपुर हल्दिया और बोकारो धामरा पाइपलाइन प्रोजेक्ट भी 4 साल से पेंडिंग पड़ा है, राज्य सरकार का सहयोग न मिलने के कारण तारकेश्वर से विष्णुपुर रेल लाइन का काम भी रुका पड़ा है। हजारों करोड़ रुपए के ऐसे अनेक प्रोजेक्ट्स जिनके लिए केंद्र सरकार ने पैसा सैंक्शन कर दिया लेकिन काम नहीं हो पा रहा है। यहां तक कि टीएमसी सरकार गरीबों के घर तक नहीं बनने दे रही है। पूरे देश में मोदी ने 4 करोड़ से अधिक गरीब परिवारों को पक्के घर दिए हैं, पक्के घर मिल चुके, वो पक्के घर में दिवाली होली मना रहे हैं, दुर्गा पूजा कर रहे हैं। पश्चिम बंगाल के गरीब परिवारों के लिए भी केंद्र की भाजपा सरकार ने 45 लाख घर हमने स्वीकृत किए हैं। इसके लिए 42,000 करोड़ रुपए 42,000 करोड़ रुपए रिलीज किए गए हैं, लेकिन बंगाल में राज्य सरकार गरीबों के घर बनाने के लिए तेजी से काम नहीं कर रही, अड़ंगे डाल रही है, रुकावटें पैदा कर रही है। आप मुझे बताइए, पैसे हैं तो गरीबों के घर बनने चाहिए कि नहीं बनने चाहिए? जल्दी से जल्दी बनने चाहिए कि नहीं बनने चाहिए? अच्छे से अच्छे बनने चाहिए कि नहीं बनने चाहिए? क्या ये टीएमसी वाले बना सकते हैं क्या? बना सकते हैं क्या? अगर बनाएगा तो बीजेपी बनाएगी, अगर करेगा तो मोदी करेगा। मेरी माताएं बहनें इतनी बड़ी तादाद में आई है, आपको मैं बताना चाहता हूं। आप जानते हैं केंद्र सरकार हर घर नल से जल पहुंचाने का अभियान चला रही है, हर घर में पाइप से पानी पहुंचने के लिए काम हो रहा है। 4 साल के भीतर ही पूरे देश में 11 करोड़ से ज्यादा नए परिवारों को पाइपलाइन से नल से जल की सुविधा मिली है। लेकिन हर घर जल देने के लिए पश्चिम बंगाल सरकार कछुए की रफ्तार से काम कर रही है। बताइए, ऐसे लोगों को माफ किया जा सकता है क्या? माताएं बहनें जो आपके घर पानी नहीं पहुंचने देते हैं, उनका दाना पानी बंद करना चाहिए नहीं करना चाहिए? करोगे क्या? आपके आशीर्वाद रहेंगे? साथियों, उसे माताओं बहनों बेटियों की परेशानियों से कोई लेना देना नहीं है। केंद्र सरकार पैसा दे रही है लेकिन यहां की सरकार उसका उपयोग भी नहीं कर रही है। साथियों, हर उस योजना से जिससे गरीब का भला होता हो, टीएमसी सरकार उसके सामने दीवार बनकर खड़ी हो गई है। मोदी ने हर गरीब परिवार को 5 लाख रुपए तक के मुफ्त इलाज की गारंटी दी है। आयुष्मान कार्ड से देश भर में करोड़ों गरीब परिवारों का मुफ्त में इलाज हुआ है।
इससे इन परिवारों को लगभग 1,00,000 करोड़ रुपए की बचत हुई है। लेकिन गरीब, एससी, एसटी, इनकी विरोधी टीएमसी यहां के 1,25,000,000 परिवारों को इसका लाभ नहीं देने देती। आप मुझे बताइए, गरीब को मुफ्त इलाज मिलना चाहिए कि नहीं मिलना चाहिए? अगर बीमारी में सरकार उसके पैसे दे तो उसको सरकार का लाभ मिलना चाहिए कि नहीं मिलना चाहिए? अब देखिए, ये गरीब विरोधी टीएमसी वो भी नहीं करने देती। देश के करोड़ों लोगों को मोदी बीमारी में पैसा दे रहा है, बंगाल में नहीं दे पा रहा है क्योंकि टीएमसी मना कर रही है। टीएमसी सरकार पीएम किसान सम्मान निधि का लाभ दिलाने में भी लंबे अरसे तक अड़ंगे लगा रही है। भारत सरकार के प्रयासों से यहां बंगाल के छोटे किसान के बैंक खातों में सीधे 11,000 करोड़ रुपए ट्रांसफर हुए हैं। लेकिन टीएमसी सरकार की पूरी कोशिश है कि इस योजना का पैसा भी हड़प लें। साथियों, टीएमसी सरकार गरीब, किसान, नौजवान और महिला के सशक्तिकरण में बहुत बड़ी रुकावट है। ये चार वर्ग जब तक सशक्त नहीं होंगे तब तक पश्चिम बंगाल विकसित नहीं हो सकता। इसलिए आज केंद्र सरकार गरीब, किसान, नौजवान और महिला सशक्तिकरण पर सबसे ज्यादा जोर दे रही है। ये भाजपा की ही सरकार है जिसने नारी शक्ति वंदन अधिनियम करके लोकसभा और विधानसभा में महिलाओं को आरक्षण दिया। ये भाजपा की ही सरकार है जिसने नमो ड्रोन दीदी अभियान शुरू किया है। इस अभियान के तहत हम गांव की बहनों बेटियों को आधुनिक ड्रोन उड़ाने की ट्रेनिंग दे रहे हैं। भाजपा की सरकार गांव गांव में महिला स्वयं सहायता समूहों को लाखों करोड़ की मदद दे रही है जिससे उनकी आमदनी और बढ़े। हमने देश में 3 करोड़ लखपति दीदी 3 करोड़ लखपति दीदी बनाने का भी संकल्प लिया है। साथियों, पश्चिम बंगाल विकसित होगा तभी भारत भी विकसित होगा। इसके लिए जरूरी है कि आने वाले लोकसभा चुनाव में पश्चिम बंगाल की सभी सीटों पर कमल खिले। खिलेगा, खिलेगा। टीएमसी को घमंड है कि उसके पास एक निश्चित वोट बैंक है। इस बार टीएमसी का ये घमंड भी टूटेगा। इस बार मुस्लिम बहन बेटियां भी टीएमसी के गुंडा राज को उखाड़ फेंकने के लिए आगे आएगी। इस लोकसभा चुनाव के नतीजे पश्चिम बंगाल से टीएमसी सरकार का उसकी विदाई का, उसके पराजय का काउंटडाउन शुरू करेंगे। आज सब दूर की आवाज आ रही है। मैं अभी देख रहा था शुभेंदु जी को और हमारे अध्यक्ष जी बता रहे थे, ऐ बार। मैं आपका फिर आभार व्यक्त करूंगा कि आप हमें इतनी बड़ी संख्या में आशीर्वाद देने आए। आप अपने अपने गांव जाएंगे तो वहां सबको कहना
कि मोदी जी ने प्रणाम कहा है, कहेंगे दोनों हाथ ऊपर कर मेरे साथ बोलिए भारत माता की, भारत माता की, भारत माता की, वंदे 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 वंदे। बहुत बहुत धन्यवाद। अनेक अनेक धन्यवाद। विश्वेर सबथेके लोकप्रिय नेतार आमरा बक्तव्य सुनलाम। आमी जोर करे बोलबो आपनादेरके, आपनारा सबाई साथ दिन। मोदी जी को जय श्री राम। मोदी जय जिंदाबाद। मोदी जय जिंदाबाद। भारतीय जनता पार्टी जिंदाबाद। बीजेपी जिंदाबाद। बीजेपी जिंदाबाद।